अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शमा का किचन। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी विंटर स्पेशल चिकन सूप की रेसिपी। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है सर्दी और ज़ुकाम के लिए। एक होम रेमेडी होती है कोल्ड के लिए। तो आइए देखते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। 1 टीस्पून मैंने यहाँ पर काली मिर्च ले ली है, 3 मैंने इलायची ली है, 4 से 5 लौंग ले ली है,